कालू पहली बार अपने ट्रैक्टर में जीपीएस लगवाकर बड़ा खुश था। ट्रैक्टर स्टार्ट किया और जीपीएस ऑन कर दिया। जीपीएस आगे से बाएं मुड़ो। कालू नहीं, मैं तो दाएं ही जाऊंगा। जीपीएस गुस्से में भाई बाएं जा, वही रास्ता छोटा है। कालू जिद्दी होकर तुझे क्या दिक्कत है, मैं तो दाएं नहीं जाऊंगा। जीपीएस चिढ़कर दिक्कत मुझे नहीं तुझे होगी, आगे तालाब है, डूब जाएगा। कालू हंसते हुए तो क्या हुआ, मैं ट्रैक्टर वाला हूँ, तैरना भी जानता हूँ। फिर दोनों की बहस में कालू ने जीपीएस की बात नहीं सुनी और ट्रैक्टर सीधा तालाब में चला गया। कालू तैरकर बाहर आ गया और बोला जीपीएस बचा कि नहीं। फिर भी किसी ने लाइक